Hello everyone, we'll be talking about management principles today. So let's begin. Now we have already covered 4-7 principles of general management given by Henry Fayol in the last video. In this video, we'll be talking about rest of the principles. Now let's talk about centralization and decentralization, which is one of the principle of management. What does centralization mean? Centralization ka matlab hota hai when decision making power or authority is in hand of few people or few individuals. That is what centralization is. Agar hum baat kare kisi bhi organization ki, agar wahan pe sirf top level management ke paas hi ye power ya authority hai ki wo decisions le paaye, to hum usko kya bolenge? That means there is centralization. What is decentralization? Agar hum us power to take decisions को कहीं ना कहीं हम distribute कर देते हैं to middle level and lower level also, that is called decentralization. So what Fayol has suggested that there should be balance between the two. कुछ चीजें ऐसी होंगी, कुछ decisions ऐसे होंगे जो कि top level management को ही लेने पड़ेंगे, which will be big decisions which are going to be beneficial for the entire firm. और कुछ decisions ऐसे होंगे जो maybe lower level management जो directly deal करता है workers के साथ, या फिर middle level management, उनको पता होगा कि क्या loopholes हैं या क्या suggestions हैं, so maybe they'll be in a better position to take certain decisions. So there should be balance between the two. The next principle which we are talking here is scalar chain. Now what is the scalar chain? The scalar chain is a formal line of authority जो कि help करता है individuals को कि organization में किस तरह से communication का flow होना चाहिए. Let's say there is an individual A जिसके अंदर two formal lines of authority है, या हम कह सकते हैं two chains are there in which there are member B, C and D and there are member E, F and जी. नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मल सिचुएशन हमें ऑर्गेनाइजेशन पे यही स्केलर चेन फॉलो करनी होगी. लेट से अगर ए का कुछ मैसेज आपको सी को जाना है, सो ए इज गोइंग टू कम्युनिकेट टू बी एंड देन बी इज गोइंग टू कम्युनिकेट टू सी. या फिर अगर जो डी के डी लेवल पर है उसका कोई सजेशन जाना है, तो डी इज गोइंग टू कम्युनिकेट टू सी, सी इज गोइंग टू कम्युनिकेट टू बी एंड बी इज गोइंग टू कम्युनिकेट टू ए. देन इन टर्न ए विल कम्युनिकेट टू द नेक्स्ट लेवल. सो दिस वे द फ्लो ऑफ कम्युनिकेशन takes place. But what happens अगर कुछ ऐसी emergency हो जाती है, तो उसमें time को cut करने के लिए और कोई extreme situation ना आ जाए, उसके लिए Fayol ने suggest किया था कि हम management में follow कर सकते हैं gang plank. Now what is this gang plank? You must have heard it. It is basically a short bridge which is used for boarding or deboarding a ship or a boat. तो ये भी एक तरह से क्या है, एक short bridge की तरह काम कर रहा है. Gang means to go. Plank is a piece of timber. So to go through a plank or to go through a bridge. अब ये जो bridge है, ये एक short route आपका बना रहा है between D and G. Otherwise, अगर D को कोई information G तक पहुंचानी है, let's say A के अंदर दो levels हैं, दो scalar chains हैं. ये है आपका production department, ये है आपका let's say finance department. अब let's say D जो है वो finance department में है. Finance department को कुछ प्रोडक्शन को कम्युनिकेट करना है जो कि जी लेवल पर है. बट हाउ दे आर गोइंग टू फॉलो इट? डी पहले सी को बताएगा, सी बी को, बी ए को, देन ए ई को, ई एफ को एंड देन एफ जी को. सो दिस इज अ वेरी लॉन्ग रूट. तो किसी सिचुएशन में हो सकता है कि आपको वो शॉर्ट रूट फॉलो करना पड़े जहां पर बहुत इमरजेंसी है. सो Fayol हैज सजेस्टेड इन दैट पर्टिकुलर केस वी मे फॉलो द शॉर्टर रूट विच इज नोन एज गैंग प्लैंक. Order. Now this is also one of the principle given by Henry Fayol. Now what Henry Fayol has suggested ki jo bhi aapke organization pe men, material, machinery, so everything should be at its proper place. Order means everything should be well organized, well arranged. Like whenever you visit a supermart, to wahan par aapko kya hota hai, category wise aapko cheeze mil jati hain, to kya hota hai jab koi bhi cheez synchronized hogi, organized hogi, to aapka usme time kam lagega, effort kam lagega and ultimately your efficiency is going to increase. So same applies with the organization. जो आपका team का arrangement है, जो आपकी machinery है या जो equipments है, जो tools है, जो भी आपकी accessories आपको use करनी है, वो एक proper place में होनी चाहिए. Plus there should be systematic arrangement of the people, that how they are going to sit, what layout will be there. So all these things should be planned in advance.
Equity. Now, this is very important principle of management. What does this principle say? That all employees in an organization should be treated equally, irrespective of their color, caste, irrespective of their nationality, grade और पोजीशन. किसी भी पोजीशन पे कोई भी कैंडिडेट है, वो सारे जो इंडिविजुअल्स हैं वो एक ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है, तो उनकी कोई भी पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए. दे शुड बी ट्रीटेड इन अ फेयर मैनर. रूल्स एंड रेगुलेशन शुड बी सेम फॉर एवरीवन. ओनली देन दे विल फील सिक्योर एंड मोटिवेटेड इन एन ऑर्गेनाइजेशन, एंड अल्टीमेटली द प्रोडक्टिविटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इज गोइंग टू एनहांस. इनिशिएटिव. नाउ व्हाट डज दिस प्रिंसिपल सजेस्ट? कि जो भी मैनेजमेंट होता है, अगर वो एंकरेज करेगा अपने वर्कर्स को आगे आके सजेशंस देने के लिए, अपने आइडियाज पुट फॉरवर्ड करने के लिए, देन डेफिनेटली इट इज गोइंग टू बी बेनिफिशियल फॉर द एंटायर ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि हर लेवल पे आपके एम्प्लॉयज हैं, तो वो जो अपना काम कर रहे हैं बहुत बारीकी से, दे आर गोइंग टू ऑब्जर्व द थिंग्स, मे बी दोज थिंग्स विच टॉप लेवल मैनेजमेंट इज इग्नोरिंग और विच टॉप लेवल मैनेजमेंट इज अनेबल टू सी. सो दे आर इन अ बेटर पोजिशन टू गिव दो सजेशंस, आइडियाज जो कि बहुत बेनिफिशियल हो सकते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए. नाउ इन सम ऑर्गेनाइजेशन व्हाट डू दे डू? वो किसी तरह का कोई इंसेंटिव या बोनस भी प्रोवाइड करते हैं. कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डनरी आइडिया होता है जिसके इम्प्लीमेंटेशन में कुछ ऐसी कॉस्ट कटिंग हो सकती है, या जिससे क्वालिटी इंप्रूव हो सकती है, या फिर प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव हो सकती है. सो दिस इज डेफिनेटली गोइंग टू मोटिवेट द इम्प्लॉइज एंड विल बी बेनिफिशियल फॉर द एंटायर ऑर्गेनाइजेशन. स्टेबिलिटी ऑफ पर्सोनल. वॉट डज पर्सोनल मीन? इट मीन्स द ह्यूमन रिसोर्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन. तो ऑर्गेनाइजेशन में जो भी ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, वर्कर्स हैं या एम्प्लॉयज हैं, उनकी स्टेबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है. देयर शुड नॉट बी फ्रीक्वेंट एंट्री एंड एग्जिट. अगर फ्रीक्वेंट एंट्री एग्जिट होगा तो अल्टीमेटली जो वर्कर्स होंगे वो कमिटेड नहीं होंगे, एडजस्टमेंट में बहुत टाइम लग जाएगा, ऑर्गेनाइजेशन की कॉस्ट बढ़ जाएगी. तो ऑर्गेनाइजेशन को ये देखना है कि वो किस तरह की ऐसी अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करे, करियर ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज और जॉब सिक्योरिटी इस तरह से प्रोवाइड करे, सो दैट उनका एम्प्लॉय रिटेंशन ज़्यादा हो, जिससे कि जो भी एम्प्लॉयज वहाँ पर हैं वो ग्लूड होके रहें, एंड अल्टीमेटली जो उनकी एफिशिएंसी है और जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है उसे अचीव कर पाए. Now let's talk about the last principle, which is esprit de corps. Now this is a French phrase which was originally used for the morale of military troops. Now it basically means that what is the team spirit in an organization. तो जितनी अच्छी टीम स्पिरिट होगी, जितनी अच्छी मेंबर्स के बीच में कॉपरेशन होगा, यूनिटी होगी, उतने ज़्यादा वो अपने इंडिविजुअल गोल्स भी अचीव कर पाएंगे और टीम या ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स भी अचीव हो जाएंगे. सो मैनेजमेंट शुड एंश्योर दैट देयर शुड बी सिनर्जी एंड यूनिटी अमंग द मेंबर्स ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. I hope this topic is clear to you. Thanks for watching the video. Keep learning and keep growing.